सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब से ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली मालिक डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। हमने पिछले दिनों एक दो सवाल आए हमें, एक कराची से एक लाहौर से, और उसमें ये शिकायत की गई थी। एक साहब का बच्चा है, 11 साल का है, वो सोते में दांत जो है कचकचाता है। और एक साहब ने कहा कि भाई मैं तो अभी 45 साल का हूँ, लेकिन यह है कि मुझे मेरी बेगम कहती हैं कि आप ख्वाब में जो है दांत कचकचाते हो। तो जो लोग जो हैं वो अपने दांत कचकचाते हैं सोते में बिलखुसूस जो है, इसे हम अपनी ज़ुबान में ब्रेक्सिसिज्म कहते हैं। और ये जो दांत जो होते हैं अमूमन ये दांतों के साथ टकराते हैं, और इससे आवाज़ तब आती है जब ऊपर के और नीचे के दांत जो है वो टकराना शुरू हो जाते हैं। अब टकराते क्यों हैं? एक बंदा सो रहा है तो वो टकराना कैसे शुरू कर देता है? दर हकीकत ये है कि हमारे कुछ अज़ा जो है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के ताबे हैं, तो हमारी ज़ुबान जो है वो उसके साथ मसोड़े थोड़ा बहुत जो है लुआब भी मुंह में बनता है, जिससे कि हम सलाइवा या थूक कहते हैं, और ज़ुबान जो है थोड़ी बहुत हिलती है। और अगर हम ख्वाब देखते हैं तो हम ख्वाब में बोलते हैं, उस वक़्त भी जो है हमारी ज़ुबान हमारे मुंह में हिल रही होती है, या हम ख्वाब में कुछ खा रहे होते हैं तो भी जो है हमारे जो है वो दांत बजना शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए कुछ चीज़ें तो मेडिकल साइंस में बड़ी मुस्तनद हैं। पहले तो यह कि वो लोग जो कि दांत साफ़ नहीं करते, ब्रश नहीं करते, मसवाक नहीं करते, और उनके दांतों में रेशा फंसा रहता है, और अमूमन बच्चे जो हैं वो अपने दांत साफ़ नहीं करते। बड़े आदमी को तो हम कह देंगे, बुज़ुर्ग को कह देंगे दिन में 2 या 3 दफ़ा जो है बिलखुसूस खाने के बाद जो है ब्रश करना चाहिए, वो नहीं करते तो गोश्त के रेखे फंस जाते हैं, रोटी या प्याज के छिलके मुंह में फंसे रह जाएं तो वो जो है उनसे चूँकि स्मेल भी निकलती है, तो उनकी मौजूदगी में हमारे मुंह में लुआब बनता है। तो फिर वो लुआब जो है कभी गले में भी फंसता है, तो खर्राटे भी ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं। तो एक तो ये वजह है। दूसरी उन लोगों की वजह ये है कि जो लोग बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं और नस्वार लेते हैं, या टोबैको या गुटखा जो है च्यू करते हैं, और वो भी पेश करके नहीं लेटते, उनको भी जो है ये मर्ज़ होता है। तीसरा हिजानी कैफियत, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, या जो लोग जो है बहुत ज़्यादा ख्वाब देखते हैं, उनको भी जी है जो है ये मर्ज़ होता है कि ये जो है इनकी नींद जो है वैसे गहरी नहीं होती। ऐसे लोगों की नींद गहरी नहीं होती है, ऐसे लोगों की नींद सतही होती है, और ये जो है बाहर के असरात, बाहर की आवाज़ें और बाहर के असरात भी ले रहे होते हैं। साथ ही साथ में ये मेवे ख्वाब होते हैं, लेकिन इनकी नींद गहरी नहीं होती। तो ये तब भी जो है ये दांतों को पीसते हैं या दांतों को कचकचाना शुरू कर देते हैं। एक मिथ है, लेकिन अमूमन जो है ये साबित हो चुका हुआ है कि जिन लोगों को पेट में कीड़े हों, तो वो कीड़े जो हैं वो तो हरकत भी करते हैं, अपनी खुराक भी लेते हैं, तो वो एक तहरीक पैदा करते हैं मैदे में। तो वो तहरीक जो है चूँकि हमारे ब्रेन को कंडक्ट होती है, तो हमारा ब्रेन जो है उस वक़्त कुछ न कुछ करना, इस रिस्पॉन्स टू दैट वो जो है कुछ करना शुरू कर देता है। तो साथ ही साथ में जो है हम जो है यूँ समझते हैं कि जैसे ये बच्चा या ये औरत या मर्द जो है कुछ न कुछ खा रहा है। तो इसके लिए एक तो ये है कि अपने डेंटल सर्जन को दिखाइए। बाज़ लोगों के जबड़े छोटे और बड़े होते हैं, बाज़ लोगों के दांत कुछ मिसिंग होते हैं, बाज़ लोगों के दांत बड़े होते हैं और मुंह में पूरे सही तरीके से सेट नहीं हो सकते, जिससे कि कहते हैं कि ये मेल एडजस्टेड सीट्स टीथ हैं। मेल एडजस्टेड टीथ यानी मुंह में जो दांत हैं वो एक दूसरे के ऊपर प्रॉपरली नहीं बैठ रहे। तो जैसे कि हमारी दिल की धड़कन है, सोते हुए में कंट्रोल नहीं होती, सांस कंट्रोल नहीं होता, इसी तरह मुंह में लुआब बनना और दिमाग में जो तहरीक चल रही होती है, चाहे वो ख्वाब की सूरत में हो या आप परेशान हो तब भी, या आपने कोई अद्वियात ऐसी खाई हो कि जिससे तहरीक मिल रही हो, तो भी जो है ये ब्रेक्सिसिज्म। और ये अमूमन होता ही है कि ये शुरू हो जाता है, लेकिन अगर इसका प्रॉपर इलाज किया जाए, इसके लिए हम जो है एंटी डिप्रेसेंट भी देते हैं, और जो है ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट इसमें अच्छे काम करते हैं, क्योंकि इससे मुंह में जो है ज़्यादा लुआब नहीं पैदा होता। और अगर पेश करवा के बच्चे को लिटा दिया जाए एक साइड के ऊपर, तो अमूमन ये नहीं होता। और कीड़ों की दवाई जो है यकीनी तौर के ऊपर 2 कोर्सेज जो है वो 10 दिनों में करवाएं। डेंटल सर्जन को भी दिखाएं, दांतों की अलाइनमेंट वो ठीक करे, कोई दांत में सुराख वगैरह ना हो, और ओरल हाइजीन ठीक करवाएं।
اور ایسی غذائیں نہ دیں رات کو کہ لیٹ کھانا کھائیں اور اس میں مرچ مسالہ زیادہ ہو، تو وہ جو ہے منہ میں یا دانتوں میں رہ جائے گا، تو اس سے بھی جو ہے لعاب بنے گا۔ اصل میں بریکسسزم ان لوگوں کو ہوتا ہی زیادہ ہے کہ جن کی حس جو ہے وہ منہ کی زیادہ ہو، یا منہ میں کوئی چھالے والے پڑے ہوں، یا کوئی زخم منہ میں آ گیا ہو، یا دانت میں کہیں درد ہوتا ہو ہلکا پھلکا، تو لوگ اس کو اگنور کرتے ہیں۔ تو اس کی وجوہات بہت ہیں، لیکن زیادہ تر ہم دیکھتے ہیں کہ جو بچے پریشان ہوتے ہیں ان کو یہ زیادہ ہوتا ہے، یا جن گھروں میں بچے ٹینشن لیتے ہیں یا امتحان کی ٹینشن ہوتی ہے، اس طرف بھی دھیان جاتا ہے۔ بڑے لوگوں میں جب یہ ہوتا ہے تب بھی ہم ان کے کاروباری حالات پوچھتے ہیں، ان کے سماجی حیثیت کو دیکھتے ہیں، ان کو گائیڈ لائنز دیکھتے ہیں کہ وہ جو ہے، لیکن ضروری چیز یہ ہے کہ آپ کھانا رات کا جلدی کھائیں، پیسٹ کریں، برش کریں اور مسواک کر لیں، اور سوتے وقت منہ میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جیسے سوتے سوتے کوئی آپ نے منہ میں کوئی پھل ڈال لیا یا کوئی چیز یا کوئی ڈرائی فروٹ ڈال لیا اور وہ آپ کے منہ میں رہ گیا، یہ نہیں رہنا چاہیے۔ اور اس میں آپ کا جو فزیشین ہوتا ہے وہ، اور ساتھ میں ڈینٹل سرجن جو ہے وہ اس کا اگر لگ کر علاج کریں تو عموماً جو ہے اس کا دورانیہ 1 سے 3 ماہ ہوتا ہے، درمیان میں کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا۔ مسلسل ہونے سے دانتوں میں شکست و ریخت ہو جاتی ہے اور دانت جو ہیں وہ بھرنے لگتے ہیں اور دانتوں کے کنارے جو ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، تو انیمل جو ہے دانت کا ٹوٹ جاتا ہے، تو جہاں دانت کی سینسٹیوٹی بڑھ جاتی ہے، دانت میں درد بڑھ جاتا ہے، اس لیے جو ہے ڈینٹل سرجن کو، اس کو جو ہے یہ ڈینٹل سرجن کے زمرے میں آتا ہے کہ وہ اس کا علاج کرے۔ شکریہ۔